अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम आपका काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग में। आज एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं और वो है नाज़रीन CRT टीवी के बारे में। और वो है सोनी। अगर सोनी के साउंड प्रॉब्लम हो, वो आपसे हल ना हो और आपने आईसी भी उसकी बदली हो, तो ऑन स्क्रीन उसमें क्या फ़ॉल्ट है, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और हमारी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप तक और अच्छी वीडियो जो है वो बर वक्त पहुँचे और आपको किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना हो। तो नाज़रीन चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे नाज़रीन ऑन स्क्रीन आप देख सकते हैं, ये एक सोनी और इसका जो मसला है वो इसकी साउंड का है। अभी ऑन स्क्रीन मैं आपको ये चला के जो है दिखाऊंगा, तो ये देख सकते हैं वॉल्यूम भी इसका फुल है, लेकिन बिल्कुल आवाज़ जो है ये म्यूट पे है। तो आपने इस पे करना क्या है, सबसे पहले आपने अपने टीवी को ओपन कर लेना है। अपना सर्किट जो है वो इसका सामने ले आना है और उसके बाद इसकी रिपेयरिंग को स्टार्ट करना है। वो स्टेप बाय स्टेप है नाज़रीन। सबसे पहले आप स्पीकर को चेक करेंगे। ज़ाहिर बात है आप की साउंड जो है वो उसी से कन्वे होके बाहर निकलती है। तो सबसे पहला जो स्टेप है, आपने अपने जो है इसका स्पीकर टीवी का उसको चेक करना है। उसके बाद आपने अपने आईसी के वोल्टेज जो हैं सर्किट पे उनको चेक करना है। तो ये सारा कुछ है नाज़रीन, और ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमको इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। और इंस्टाग्राम आईडी है मोहम्मद शफ़ीक PK665। तो उसके बाद व्हाट्सएप नंबर है हमारा 03453958 और आपको किसी किस्म का भी कोई मसला अगर है तो आप हमसे इन दो फोरम पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको हम जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे और आप तक सही मालूमात पहुँचाने की कोशिश करेंगे। तो ये सर्किट है नाज़रीन। सबसे पहले जो है आपने इस ग्रिप को उतार लेना है। ये साउंड है। और उसके बाद ये देख लें, यहाँ पे कंटिन्यूटी पे रख के अपने मीटर को अपने स्पीकर को चेक कर सकते हैं। स्पीकर हमारा बिल्कुल ओके है। और उसके बाद सेकंड स्टेप वो क्या है नाज़रीन, सेकंड स्टेप है आपने अपने वोल्टेज को चेक करना है कि यहाँ पे हमारी सप्लाई जो है वो आ भी रही है कि नहीं। तो नाज़रीन इस पे 8248 आईसी लगी हुई है 8248। और इस पे एक बहुत ही जो है सिंपल, बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम आता है कि हमारा जो साउंड है वो म्यूट हो जाता है। और इसका क्या रीज़न है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले भी हमारी वीडियो मौजूद हैं इस पे, उनको भी आप चेक कर सकते हैं। और जो आज की नई वीडियो है उसको भी नाज़रीन आप फॉलो कर सकते हैं। और इंशाल्लाह अगर साउंड का प्रॉब्लम है तो 100% हमारी जो है ये प्रोडिक्शन है कि ये आपका मसला यहाँ पे इस वीडियो को देख के आपको इस किस्म का कोई प्रॉब्लम जो है दोबारा पेश नहीं आएगा। आप इस मसले को हल कर सकते हैं। और नाज़रीन बहुत से जो हैं हमारे व्यूवर्स वो पूछते हैं कि ये जो प्रिंटेड ट्रांजिस्टर है डार्लिंगटन, इनको इनकी जगह आप कौन सा दूसरा ट्रांजिस्टर लगा सकते हैं। तो ये भी मैं आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि वो PNP है NPN है, आपने कौन सा लगाना है। क्योंकि जब आप वहाँ पे नाज़रीन उसको चेक करेंगे इस ट्रांजिस्टर को, तो वो जो है आपको सही जो है वैल्यू वो शो नहीं करेगा इंटरनल लगे हुए। और सबसे पहले नाज़रीन ये मैं आपको ऑन स्क्रीन दिखा रहा हूँ, यहाँ पे ये हमारे वोल्टेज हैं 1 2 और उसके बाद ये 3। यहाँ पे हमारे पॉजिटिव वोल्टेज जो हैं आईसी पे आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारी आईसी जो है ये आउटपुट बिल्कुल नहीं निकाल रही। तो इसका मेन रीज़न जो है ये क्या है, इसके आगे नाज़रीन सबसे पहले आपने अपनी आईसी को ओपन कर लेना है। और इसकी जगह अगर आपको कोई शक है तो इसकी जगह आप दूसरी आईसी जो है वो लगा सकते हैं। अगर आपके पास कोई पुल आउट है तो वो लगा सकते हैं, चेकशुदा आईसी है तो वो लगा सकते हैं। अगर आपके पास न्यू अवेल है तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो ये सारा कुछ नाज़रीन बिल्कुल ऑन स्क्रीन मैं आपको बता रहा हूँ। और इसको ओपन करने का तरीका ये आप देख लें, सोल्डरिंग शक्कर जो है आप इस्तेमाल करें। उसके साथ जो है ये नहायत ही एहतियात के साथ और नहायत ही सफाई के साथ हमारे आईसी या जो भी कंपोनेंट है हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स, वो नहायत ही सफाई के साथ जो ओपन हो जाता है और कोई मसला परेशानी जो है वो नहीं बनता। तो यहाँ पे नाज़रीन मैंने इसको ओपन करना है। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप जो है आपको वोल्टेज भी चेक करवाऊँगा और उसके बाद ये जो ट्रांजिस्टर छोटे लगे हुए हैं इनको भी आपको चेक करवाऊँगा। हो सकता है हमारी आईसी जो है ये ठीक हो, दूसरी लगाते हुए हमारी साउंड जो है वो ना आ रही हो। तो ये नाज़रीन यहाँ पे
हमने इसको कम्प्लीटली जो है पुल आउट कर लेना है और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस फ़ॉल्ट की डिटेल जो है वो बताता रहूँगा। तो हमारी वीडियो के साथ रहें नाज़रीन। और यहाँ पे ये आप देख लें, इसको हमने ओपन कर लेना है आईसी को और इसकी जगह दोबारा जो है दूसरी नहीं लगानी है। या हमने अगर और कोई फ़ॉल्ट है तो फिर हम दोबारा कोशिश करेंगे कि इसी को यहाँ पे इंस्टॉल कर दें। तो नाज़रीन यहाँ पे मेरे पास एक और सर्किट पड़ा हुआ है, उस पे एक जो है ट्रांजिस्टर वो भी हमारा शॉर्ट है जो कि म्यूट पे लगा होता है। तो वो भी नाज़रीन यहाँ पे मैं निकाल के लगाने की कोशिश करूँगा और आपको बताऊँगा कि ये इसको किस तरह चेक करना है। ये हमारा पीएनपी है, एनपीएन है। तो इसकी आईसी को आपने लगा देना है। अगर पुल आउट हुई हुई है तो आपके पास वो आपने यहाँ पे इंस्टॉल कर देनी है। और अगर फिर भी आपका साउंड जो है वो नहीं आ रहा तो आपने और इसको क्या करना है कि आपका साउंड जो है वो क्लियर हो जाए। और नहायत ही नाज़रीन सिंपल सॉल्यूशन है, आसान हल है। और मैं इसमें आपको एक तरीक़ाकार बताऊँगा कि अगर आपके पास डार्लिंगटन ट्रांजिस्टर हैं और आपको उनका बेस, कलेक्टर और मीटर नहीं पता, तो सादा सा हल जो है वो क्या है। और अगर आप उसकी जगह A733 या C828 लगाना चाहें तो उसका बेस, कलेक्टर और मीटर कहाँ पे लगेगा और यहाँ पे बेस पे जो है हमारे प्रिंट पे जो हमारे बने हुए हैं वो बेस, कलेक्टर, मीटर कौन से हैं। तो एक नहायत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है नाज़रीन हमारे यंग टेक्नीशियन के लिए, क्योंकि इन ट्रांजिस्टर का जो है बेस, कलेक्टर और मीटर वो समझते हुए काफ़ी देर लगती है। तो यहाँ पे मैं ऑन स्क्रीन आपको बता रहा हूँ और आप नहायत ही जो है ध्यान से हमारी वीडियो को देखें ताकि आपको इस फ़ॉल्ट की समझ आ सके कि हमेशा जो है हमारी आईसी वो ख़राब नहीं होती। बसा औक़ात ऐसा होता है कि इन ट्रांजिस्टर में जो कि हमारे छोटे लगे हुए हैं इनमें भी ख़राबी आ जाती है, हमारी रेजिस्टेंस जो है वो भी ख़राब हो सकती हैं। तो इसका क्या मसला है कि हमारी ये साउंड आईसी जो है ये ठीक होने के बावजूद जो है हमारा साउंड जो है वो क्यों क्लियर नहीं हो रहा। तो आपने करना क्या है, आपने एक जो है नाज़रीन एक ट्रांजिस्टर निकाल लेना है बिल्कुल सेम वैल्यू का। और उसके बाद आपने उसको, ये पीएनपी है नाज़रीन, और पीएनपी आपने निकाल लेना है और यहाँ पे आपने इंस्टॉल करना है ये। और उसके बाद दोबारा दूसरा जो ट्रांजिस्टर है नाज़रीन वो भी मैं आपको ऑन स्क्रीन लगा के यहीं पे चेक करवाऊँगा और फिर आपको साउंड भी सुनवाऊँगा, ये भी ठीक है। और अगर आपके पास इस तरह का कोई ट्रांजिस्टर जो है अवेल नहीं है और आप दूसरा को लगाना चाहते हैं तो वो भी नाज़रीन यहाँ पे मैं उसका बेस, कलेक्टर और मीटर यहाँ पे बिल्कुल क्लियर कट आपको बताऊँगा ताकि आपको नेक्स्ट टाइम जो है वो बिल्कुल कोई परेशानी, कोई मसला जो है वो ना हो। तो ये नाज़रीन यहाँ पे म्यूट का ट्रांजिस्टर है और इसको आपने यहाँ पे लगा लेना है। अगर फिर भी आवाज़ नहीं आ रही तो यहाँ पे आप A733 या ए नंबर का कोई भी ट्रांजिस्टर जो है वो भी आप लगा सकते हैं। और सबसे मेन प्रॉब्लम है कि आपने उसको लगाना किस तरह है, ये भी अभी मैं आपको लगा के बता रहा हूँ। यहाँ पे हमारी साउंड क्लियर है, लेकिन आपके लिए जो है ये मैं अभी बता रहा हूँ आपको कि अगर आपने इस तरह का ट्रांजिस्टर जो को इस्तेमाल करना है तो आप देख लें यहाँ पे इसका बेस, कलेक्टर और मीटर आपने चेक करना है। ये बेस, कलेक्टर और मीटर, ठीक है। ये तरीका, ये बेस, ये कलेक्टर और ये मीटर, ये हमारा नाज़रीन A733 ये टाइप है। ये पीएनपी ट्रांजिस्टर है नाज़रीन। और आपने करना क्या है, बेस इसका सबसे नीचे आप देख लें यहाँ पे सबसे नीचे बेस और उसके सामने वाले नाज़रीन हिस्से पे आपने कलेक्टर और सबसे ऊपर जो है आपने मीटर लगा देना है। ये नहायत ही आसान तरीका है इस तरह के ट्रांजिस्टर को लगाने का। सबसे नीचे बेस और उसके बाद जो एक पॉइंट सामने वाला है उस पे कलेक्टर और ऊपर वाला पॉइंट जो है उस पे आपने मीटर को इस्तेमाल कर लेना है। और इसको थोड़ी एहतियात के साथ आपने कवर कर लेना है ताकि ये किसी चीज़ के टच ना हो। तो यहाँ पे ये हमारा फ़ॉल्ट जो है ये क्लियर हो जाता है। अगर आपने इस तरह का ट्रांजिस्टर आपने यूज़ करना है तो आप इस तरह उसको लगा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आपको हमारी आज की वीडियो, आज की कावश पसंद आएगी। अगर आपको किसी किस्म का कोई मसला दरपेश है तो जो मैंने आपको 2 लिंक भेजे हैं जो आपको बताएँ हैं उन पे नाज़रीन आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप तक जो है सही सवाल का जवाब जो पहुँचाने की कोशिश करें। तो यहाँ पे ऑन स्क्रीन अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ और ये हमारा फ़ॉल्ट जो है क्लियर हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बाजा को जीतना है। अजान सूरत जानवर फैज को रखना चाहिए, मगर दूसरी जानब उनका ख्याल था कि